बहुत इम्पॉर्टेंट सी बात कहने वाली हूँ मैं। देखिए क्या होता है ना, जैसे हम धीरे धीरे कहीं आने लगते हैं तो हम ओपन होने लग जाते हैं। हमें लगता है हमें ये भी करना चाहिए, हमें वो भी करना चाहिए। और जब हम कभी कभार आते हैं तो हमारी ऑरा बॉडी सिकुड़ जाती है और हम एक ही चीज़ ढंग से नहीं कर पाते। तो वो क्या होता है कि कहीं ना कहीं हम अपने विचारों से भरे होते हैं और कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि नहीं, छोड़ो, क्या करना है ना। बट मैं सच बता रही हूँ, मैं ओपन प्लेसेस में ऐसे जाती नहीं थी, क्राउड जहाँ पे होता है। बट मुझे लगा मेरी बॉडी को ज़रूरत है और मैं जिम जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि जिम से मुझे कहीं ना कहीं मैकेनिकल फील होता है और मुझे लगता है कि अगर मुझे स्लो करना है, कहीं फास्ट नहीं करना है, तो आई कैन डू दैट। बट व्हेन आई डू रेगुलर वॉक, आई कैन स्लो माई स्पीड, आई कैन रेस्ट एंड आई कैन स्टिल अगेन वॉक। एंड वो अपने हिसाब से होता है, अपने बॉडी को समझ कर होता है। तो ये सारी चीज़ें जब आप गार्डन्स में जाते हैं या आप वॉकिंग ट्रैक्स पे जाते हैं, रोड्स पर भी आप वॉक करते हैं, आई थिंक दैट इज़ मच बेटर देन गोइंग टू जिम। एंड वन मोर थिंग दैट the more you come to such places, the more you get open by yourself and more you will explore things, you know. शायद आप लोगों को देख के ग्रैटिट्यूड के साथ उनको नमस्ते कह दो। और मेरे साथ ऐसा हो रहा है, कई लोग मुझे अभी जानने लगे हैं और मुझे सामने से स्माइल देते हैं। आई ऑल्सो फील ग्रेटफुल एंड आई ऑल्सो स्माइल बैक। That's a relationship I feel with people when they respect you, your presence. So ऐसे छोटी छोटी चीज़ों में आप अपनी ज़िंदगी की खुशियाँ ढूंढ सकते हो। कहीं ना कहीं आप खुद को भी ढूंढ सकते हो कि यस, यू आर दिस। और जिस दिन आपको पता चल जाए कि आप ये हैं, तो आपके लिए कितनी अच्छी बात होगी कि कहाँ खुद को कहाँ ढूंढ रहे थे और कहाँ मिल गए। हम ढूंढते हैं वहाँ और मिलते हैं यहाँ। तो कहीं भी कभी भी कुछ भी हो सकता है। बट स्पेशली गार्डन्स, पार्क्स, आई मस्ट से यू शुड विज़िट बिकॉज दे आर फॉर यू ओनली। इंसानों के लिए ही बनते हैं। और जितना हम हमारे लिए अवेयर होते हैं, हमारी बॉडी के लिए अवेयर होते हैं, उतना ज़्यादा आई थिंक चैलेंजेस थोड़े होते हैं पार्क में आना, क्योंकि डॉग्स होते हैं, अजीब गरीब लोग भी होते हैं कई बार, और दैट इज़ अ चैलेंज। बट यू हैव टू लर्न दैट चैलेंज। आप अवॉइड करोगे तो आपको ग्रोथ कभी नहीं मिलेगी, यू विल नॉट लर्न, सो फेस दोज चैलेंजेस एंड डोंट ओवर फेस दैम। कभी कभार नहीं लगे तो मत आओ, लेकिन कभी लगे कि फेस करना है, देखना है, अपने अंदर का भाव अच्छा रखना। अपने लिए जा रहे हो, बॉडी के लिए जा रहे हो, जाना। और जितना आप अपने लिए जाओगे उतना आपको कोई हर्ट नहीं कर पाएगा। किसी की इतनी ताकत ही नहीं होती है कि कोई किसी को हर्ट कर सके। बस अपने साथ रहना अगर सबसे ज़्यादा सेफ आपको आप लगते हो, तो आई थिंक दैट इज़ अ बिगेस्ट थिंग यू हैव। सो ऐसे पार्क्स में आओ और खुद का एक्सप्लोर करो। The more you will explore, the more you will know yourself, and the more you will know yourself, you will know everyone, everyone around you. So I think this is a big thing you ever thought of, and I'm sharing this because मुझे ऐसा महसूस होता है कभी कभार कि मुझे कुछ चीज़ें शेयर करनी चाहिए। एंड yes, universe is guiding me, so yeah, I'm sharing. So yeah, stay tuned for more videos, and yeah, podcast is coming, and वक्त ज़रूर निकालना उसके लिए। बाय, हैव अ ग्रेट डे, एंड ज़िंदगी को हाँ कर दे, खुद को जमा कर दे। बाय।